सुसाइड सुसाइड का थोड़ा मीडिया जिंदगी खराब करके जा रहे हैं। Minutes, it is expected to arrive here at 8 hours 11 minutes on platform number. Inconvenience caused is deeply regretted. यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1 2 3 7 0 हरिद्वार हावड़ा सुपरफास्ट एक्सप्रेस देहरादून से चलकर मुरादाबाद बरेली पटना के रास्ते हावड़ा को जाने वाली अपने निर्धारित समय से 8 घंटे 36 मिनट की देरी से चल रही है। इसके यहाँ 8:11 पर प्लेटफॉर्म क्रमांक पर पहुंचने की संभावना है। आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है। May I have your attention, please? Train number 1237 Haridwar Howrah Superfast Express from Dehradun to Howrah via Moradabad, Bareilly, Patna is reported running late by 8 hours 36 minutes. It is expected to arrive here at 8 hours 11 minutes on platform number. Inconvenience caused is deeply regretted. गाड़ी संख्या 1 2 3 7 0 हरिद्वार हावड़ा एक्सप्रेस देहरादून से चलकर बरेली पटना के रास्ते हावड़ा पहुंचने वाली अपने निर्धारित समय से 8 घंटे 36 मिनट की देरी से चल रही है। इसके यहाँ 8:11 पर प्लेटफॉर्म क्रमांक पर पहुंचने की संभावना है। आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है। May I have your attention, please? Train number 1237 Haridwar Howrah Superfast Express from Dehradun to Howrah is reported running late by 8 hours. It is expected to arrive here at 8 hours 11 minutes on platform number. Inconvenience caused is deeply regretted. गाड़ी संख्या 1 2 3 7 0 हरिद्वार हावड़ा सुपरफास्ट एक्सप्रेस देहरादून से चलकर मुरादाबाद बरेली पटना के रास्ते हावड़ा को जाने वाली अपने निर्धारित समय से 8 घंटे 36 मिनट की देरी से चल रही है। इसके यहाँ 8 May I have your attention, please? Train number 1237 Haridwar Howrah Superfast Express from Dehradun to Howrah via Moradabad, Bareilly, Patna is reported running late by 8 hours 36 minutes. It is expected to arrive here at 8 hours 11 minutes on platform number. Inconvenience caused is deeply regretted. यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1 2 3 7 0 हरिद्वार हावड़ा सुपरफास्ट एक्सप्रेस देहरादून से चलकर मुरादाबाद बरेली पटना के रास्ते हावड़ा को जाने वाली अपने निर्धारित समय से 8 घंटे। और अभी हम अपने रूम पे जाएंगे बाय टेम्पो।